अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू नॉन स्टॉप टिप्स यूट्यूब चैनल। तो यार आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 1 से 2 दिन के अंदर पाकिस्तान में खबर चल रही है कि पाकिस्तान के अंदर पबजी गेम को बैन कर दिया जाएगा। और जब से ये खबर आई है तो उसी वजह से पाकिस्तान के अंदर लोग सोच रहे हैं कि माइक और जो साउंड है वो बंद हो चुका है। तो यही वजह है कि पाकिस्तान में पीटीए ने पबजी गेम को बैन कर दिया है। तो इसी वजह से हमारा जो माइक और जो साउंड है वो वर्क नहीं कर रहा। तो आज की इस वीडियो में आपको तफसील के साथ बताऊंगा पाकिस्तान के अंदर पबजी गेम बैन हो रही है या नहीं, और ये भी बताऊंगा कि पाकिस्तान के अंदर मैक और साउंड बंद होने की क्या वजह है और आप इसको किस तरह से सोल्व कर सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यार नंबर 1 में बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान के अंदर 3 से 4 दिन पहले खबर चली थी कि 2 लड़कों ने खुदकुशी कर ली है। वो खुदकुशी किस लिए की कि उन लड़कों को उनके जो वालिदैन उन्होंने मना किया था कि आप लोग पबजी गेम ना खेलें, या ऐसा था कि पबजी गेम को कम खेलें। तो उन लोगों ने ऐसे डिप्रेशन में आकर खुदकुशी कर ली। तो इसी वजह से जो इशफाक अहमद है उन्होंने फैसला किया कि पबजी गेम को पाकिस्तान के अंदर बैन कर दिया जाए। अभी वो इससे रिलेटेड सिर्फ सोच रहे हैं, उन्होंने ऐसा कोई फैसला नहीं किया कि पबजी गेम को बैन किया जाएगा। जब पाकिस्तान के अंदर पबजी गेम को बैन कर दिया जाएगा तो हर तरफ ये खबर फैल जाएगी और आप लोगों को पता चल जाएगा पाकिस्तान के अंदर गेम बैन हो चुकी है। तो नंबर 2 पे बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान के अंदर मैक और साउंड काम क्यों नहीं कर रहा। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अलावा दूसरे तमाम कंट्रीज के अंदर भी यही मसला आ रहा है। ये पबजी गेम के अंदर बेसिकली एक बग आ चुका है जिसकी वजह से साउंड और माइक उसका काम नहीं कर रहा। तो पबजी गेम का सर्वर डाउन हो चुका है जिसकी वजह से उसका जो माइक है और साउंड है वो काम नहीं कर रहा। आप लोगों के पास ना ही साउंड आ रहा है ना ही उसका जो माइक है वो काम कर रहा है। ये पाकिस्तान में सिर्फ हर कंट्री में, जैसे इंडिया में गेम प्ले की जाती है, सऊदी अरेबिया, दुबई, हर कंट्री में जिस कंट्री में पबजी गेम को खेला जाता है उस कंट्री में यही मसला आ रहा है कि किसी के पास साउंड नहीं आ रहा, किसी के पास माइक नहीं आ रहा। हालांकि ये भी है कि कुछ लोगों के पास ये मसला ठीक भी है, कुछ लोगों के पास ये मसला बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन जिन लोगों के पास ये मसला आ रहा है तो वो लोग परेशान हो, ये गेम के अंदर एक बग आ चुका है। तो जैसे पबजी की कोई नई अपडेट आएगी तो आपको इस अपडेट के अंदर इस मसले को हल कर दिया जाएगा और इस बग को खत्म कर दिया जाएगा और आपको दोबारा से माइक और साउंड की जो सहूलत है वो वापस देखने को मिल जाएगी। तो पाकिस्तान के अंदर फिलहाल पबजी गेम को बैन नहीं किया जा रहा। जब पाकिस्तान के अंदर पबजी गेम को बैन किया जाएगा तो आपको इससे रिलेटेड अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना आपको आज की वीडियो कैसी लगी। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लें। तो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।